हेलो गाइज, कैसे उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो गाइज फिलहाल एक और ब्लॉग में आपका स्वागत है। तो गाइज आज मैं चैलेंज लेने वाला हूँ कि 8 घंटे में फिक्स पढ़ाई करने वाला हूँ। तो आप इस वीडियो पर पूरा बने रहना। और गाइज कल यहाँ पे आंधी बहुत आई थी हमारे, तो यहाँ पे अभी बहुत मिट्टी हो चुकी है। आपको दिखा देता हूँ मैं, ये देखो यहाँ पे मिट्टी मिट्टी है। और गाइज 2 दिन हो गए लाइट नहीं आई है, ये देखो अभी बहुत हालत इसकी खराब है। तो फिलहाल मैं रूम की सफाई करूँगा, फिर आपको दिखाऊंगा कि मैं किस प्रकार पढ़ाई करता हूँ, मेरा क्या क्या टाइम टेबल है, तो वो भी मैं शेयर करूँगा। तो इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और आपको मैं व्यू दिखा देता हूँ, कुछ इस प्रकार का व्यू है, ये देखो बाहर का नज़ारा कुछ इस प्रकार का है। और गाइज हाँ, अभी 2 दिन हो गए लाइट नहीं है, ये इसीलिए मैं वीडियो नहीं बना पा रहा हूँ क्योंकि फोन डिस हो गया है इसीलिए। तो आपको मैं मिट्टी दिखाता हूँ कितनी आई है, ये देखो